हाय फ्रेंड्स, मिस्टर प्रदीप कुमार सिंह होम्योपैथ जगह से। दोस्तों, आज मैं आप सभी को अगर किसी भी तरह से नया या पुराना आपको खांसी काफ़ी दिनों से अगर आप परेशान हैं, तो इन सारे शिकायतों का सिर्फ एक सिरप बताऊंगा जो दोस्तों बहुत अच्छा रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगा और आप इस समस्या से छुटकारा पाएंगे। तो इससे पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी किसी भी तरह की जानकारी अगर शिकायत है मैं दोस्तों आप तो ज़रूर मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके होम्योपैथी के मेडिसिन द्वारा इलाज पूछ सकते हैं। तो चलिए जानते हैं दोस्तों कौन सा सिरप है जो कि आपको होम्योपैथी में बहुत अच्छा रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो दोस्तों यह सिरप है कफ एंड सिरप। दोस्तों यह कफ सिरप के नाम से जाना जाता है, बहुत अच्छा रिस्पॉन्सिबिलिटी है दोस्तों। ये वैक्सीन कंपनी के जिसकी डोज एडेल डोज लगभग दोस्तों 10 ml दिन में 2 से 3 बार है और चिल्ड्रेन डोज 5 ml दोस्तों 2 से 3 बार है। तो जैसी ज़रूरत के अनुसार दोस्तों ये डोज की लेना है, आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगा। किसी भी वजह से अगर आपको बहुत नया या पुराना खांसी की शिकायत है तो आपको फर्स्ट रिलीफ मिल जाएगा। तो आज के लिए जय हिंद, जय भारत।